हेलो दगड़ो, तो स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में ढोंडियाल पहाड़ी व्लॉग्स में। तो गाइस देख सकते हो अभी बारिश पड़ रही है सुबह सुबह। देख सकते हो इधर बारिश पड़ रही है और अब जा रहे हैं हम कनेरा। तो मिलते हैं आपको थोड़ी देर में। तो दगड़ों में नीचे में पहुंच चुका हूं और देखो इधर घास कितना ज़्यादा हो गया है और हरियाली इतनी मस्त लग रही है ना कि आप देख के बोलोगे अरे वाह, पहाड़ कितना मस्त है। देखो कितनी मस्त हरियाली होगी। और ऊपर देखो हमारा गांव उधर छूट गया, वो उधर साइड को हमारा घर भी इधर ही है, वो सामने हमारा घर है इधर को। और ये देखो कितनी हरियाली है इधर, देख सकते हो। तभी तो बोलते हैं पहाड़ इज़ द बेस्ट। और इधर देखो उधर साइड को बारिश आ रही है, इधर साइड को मतलब कम ही बारिश है, उधर साइड को बारिश है अभी। मतलब जैसे बोलते हैं ना गढ़वाली में कि उड़ाना पर खच्चा, तो वैसी आ रही है मतलब उड़ने वाली बारिश। देख सकते हो नदी भी आ रखी है। नदी आज तो कम ही हो गई, मतलब नहीं तो बहुत पानी था। तो अब मिलते हैं आपको सीधा वहाँ पे आगे मिलते हैं, चलो उधर सामने। तो बाय। तो दोस्तों मैं नदी के सामने पहुँच गया हूँ और देखो नदी का बहाव कितना कम है अभी। तो परसों आते तो देखो अभी नदी का बहाव देखो, मतलब आपको लग रहा होगा थोड़ा सा है। परसों यहाँ तक लेके और वहाँ तक इतना पानी था, इतना मतलब इतना भरा हुआ था और इतनी ऊंची ऊंची नदी आ रखी थी। ये जो पूरा ये दिख रहा है ये पत्थर, मतलब ये पत्थर के इधर झाड़, इतना इतना पानी था और बहुत खतरनाक था। और देखो अभी अभी सुबह की बारिश से ये पूरा पुल भर रखा है पानी से। और जब तक ये इस पे मतलब घाम नहीं पड़ता ना, मतलब धूप नहीं पड़ती, तब तक इस पे मतलब वो सूखेगा नहीं। अब ये ऐसे ही रहेगा, या तो ऐसे ऐसे करके इधर को सीलन खा जाएगा। और देखो इधर का मस्त व्यू। ये रहा थोड़ा आगे कनेरा, आगे बाजार दिखाऊंगा मैं आज आपको। देख सकते हो इधर रेत भी आ रखी है, रेत नहीं है ये मिट्टी वाली, इसको बोलते हैं गढ़वाली में पांग। और पीछे से बोड़ी और भी आ रहे हैं, देख सकते हो। ये भी सब राशन के लिए आ रखे हैं। तो मिलते हैं अब बाद में। तो गाइस हम पहुंच चुके हैं यहाँ पे कनेरा में, देख सकते हो। ये है कनेरा बाजार, यहाँ अंदर दुकान है, यह इन्हों का घर है, ऊपर वो रहते हैं और नीचे दुकान है। ये देख सकते हो इधर गाँव में देखो भैंसें कैसे चरती है, मतलब देखो एकदम मस्त खुले में। और शहरों में देखो भूसा डालते हैं उन्हों को, भूसा। और वहाँ की भैंसों का दूध अलग ही होता है, यहाँ की भैंसों का दूध अलग ही होता है, देख सकते हो। मस्त हरियाली हो रखी है इधर, तभी तो भैंस चर रही है यहाँ पे। नहीं तो अगर यहाँ पे हरियाली नहीं होती तो पल्ली छाल जाती, या तो हमारे गांव के उधर आती सामने। तो मिलते हैं थोड़ी देर में। तो गाइस देख सकते हो ये उन्हों का गोदाम है, यहाँ अंदर ये बर्तन रहते हैं उसके पीतल के, और इधर ये राशन रहती है। और इधर देखो मतलब वैसी जो बच्चों की खाने की चीज़। तो मिलते हैं थोड़ी देर में। तो दोस्तों मैं कनेरा से घर के लिए निकल चुका हूँ और मैं रास्ते में पहुँच चुका हूँ। और देख सकते हो मेरे कंधे में कितना बड़ा कट्टा है, 16-17 किलो का है ये। तो मिलते हैं आपको आगे। तो दोस्तों मैं एक जगह पे रुक गया हूँ, मतलब यहाँ पे बैठ चुका हूँ। देख सकते हो यहाँ पे दादी और भी अभी आ रहे हैं नीचे से, मैं ऊपर पहुँच गया। देखो कितना बड़ा कट्टा लाया मैं, 16-17 किलो का। और देखो वहाँ से ला रहा हूँ उस दुकान से, नीचे वाली दुकान से। और वहाँ से यहाँ, यहाँ से इधर से इधर, और इधर से ये पुल के इधर रास्ता है, यहाँ दिख नहीं रहा होगा। इधर से यहाँ पे मिलता है रास्ता, यहाँ से ऊपर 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 ऊपर, इधर से यहाँ पे, फिर यहाँ से जाना है अभी मेरे को यहाँ, इधर से ऊपर, ऊपर से वहाँ, वहाँ से वो पेड़ दिख रहा है उससे ऊपर, उससे ऊपर स्कूल आएगी, उसके बाद यहाँ पे हमारा घर है। यहाँ पेड़ की वजह से दिख नहीं रहा है। तो अब मिलेंगे आपको सीधे चौतरे में, तब तक के लिए बाय। तो दोस्तों हम पहुंच चुके हैं चौतरे में, देख सकते हो इधर तो कुछ ज़्यादा ही हरियाली है। देखो हमारे सारे खेत ऐसे हरियाली हरियाली है। ये देखो बुआ और आ रहे हैं ऊपर, मैं इनसे पहले पहुंच गया था। बुआ कुछ बोलना चाहोगे? आज भी दिखाएं जरा बैंगन, बैंगन मेले हो रखे हैं, बैंगन हो रखे हैं,
घर में सब चीज होती है, शहरों में बस पैसे। वो लोग कहते हैं कि 10 रुपए में इतना आ रहा है, 10 रुपए में इतना आ रहा है। घर की चीजें खा के देखो जरा, इतना रस आएगा, चाहे तुम्हें पैसों में लेनी पड़ेगी। वैसे तो हमारे घर पे ही होती है हर चीज, मतलब फल फ्रूट। हाँ, आम के सिवाय हमारे गांव में सब चीज मिलेंगे। पुल्लम मिलेंगे, नाशपाती मिलेंगे, मेलू मिलेंगे। तो मिलते हैं आप थोड़ी देर बाद में। तो दोस्तों मैं घर पे पहुंच चुका हूँ और देखो अभी बॉडी और नीचे ही है, और सामने वहाँ पे, यहाँ से तो कुछ दिख नहीं रहा है, तो बॉडी और वहाँ पे चौतरे में बैठे हैं। उधर साइड को दिख रहा होगा आपको चौतरा, उधर साइड को बैठे हैं। देखो आज इधर बारिश रुक रखी है, कितना मस्त व्यू आ रहा है, देख सकते हो। हरियाली हरियाली हो गई क्योंकि बारिश के कारण घास हो जाता है। और बारिश इतनी मस्त हो रही थी, इसमें घास में ना, घास की पत्तियों में आपको दिखाऊंगा। तो देखो ये घास की पत्तियों में अभी ये देखो पानी कैसे रुका हुआ है, ये देख सकते हो। ये पानी रुका हुआ है, ये सामने दिख रहा है, देख सकते हो। अब मिलते हैं आपको बाद में। तो दोस्तों अब आए हम सुनता बुआ के घर में, और देखो मेलू, ये है दादी। दादी कुछ बोलना चाहोगे? कुछ ना, क्या बोला मेलू तो मेलू तो बोले थी। मेलू तोड़ो एक। अब कैसे हो रहे? कल खाए आपने मेलू, कैसे हो रहे? खाए तो अब बुआ बता रही थी। तो बोले थी गाइस मेलू एकदम मस्त हो रहे थे, मीठे मीठे पक गए हैं, क्योंकि अब देख सकते हो यहाँ पे अंगार भी लगे हैं इन पे। ये सामने ये काटने खतरनाक आते हैं, पानी में फेंकना ना पे, वो किसी को खा देता है। हाँ। बोले अब मिलते हैं थोड़ी देर में। तो गाइस मैं सुनता बुआ के घर से अपने घर आ चुका हूँ। दादी ने दिए थे मेलू हो रहे हैं, देखो मीठे मीठे, क्योंकि पहाड़ी फल इतना मस्त होता है, क्या ही बताऊँ आपको। आप आ जाओ यहाँ, मेलू खा जाओ। देखो मैं टेस्ट किया, इतना मस्त हो रहा है, कुछ पूछो ही मत। बाहर के फलों से तो अच्छा ही है ये मेलू। जैसे बोलते हैं लोग, हमें अच्छा लगता है स्ट्रॉबेरी से 1,00,000 गुना अच्छा है ये। तो मिलते हैं थोड़ी देर में। तो दोस्तों अब मैं आपको बताऊंगा अपने मतलब पुराने ज़माने के ये हैं, मतलब कुछ चीज़ें हैं ना, वो बताऊंगा आपको। तो देखो पहली चीज़ है हमारी ये, जिसको गढ़वाली में बोलते हैं जंदूर। ये चक्की होती है, मैं आपको अभी बताता हूँ, फ्रंट कैमरे में बताता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये जंतरा है, मतलब ये हमने इस पे वो नहीं लगा रखा, ये घूमता है, पता नहीं कैसे करके ऐसे में। ये देखो ये चक्की है, ये घूमती है ऐसे में। ये इसमें इसके मतलब जैसे गेहूं होते हैं ना, जैसे गेहूं उठाना है, और ये जो छेद है इसके अंदर ऐसे डालना है, और साइड साइड से एकदम साफ रखना है लीप के, और फिर ऐसे घुमा, नीचे नीचे कट्टे बिछाने और ऐसे घुमाना है इसको, और वो गेहूं इधर से यहाँ पे आके पिस के यहाँ नीचे गिरते हैं, और फिर गेहूं का आटा बनता है। तो ये थी हमारी पहली चीज पुराने जमाने की। तो अब दिखाएंगे आपको थोड़ी देर में दूसरी चीज दिखाएंगे, मतलब ढूंढता हूँ ना मैं अभी, इधर मतलब पड़े होंगे जो, तो वो दिखाऊंगा आपको। तब तक के लिए बाय। तो दोस्तों दूसरी चीज कुछ खास तो है नहीं, पर मैंने आपको बताना तो है ही। ये देखो ये है पुराने जमाने की लालटेन। जब लाइट नहीं होई करती थी तो इसे ऐसे मतलब यहाँ इसको ऐसे ऊपर करना है, और ये जो लालटेन है यहाँ से ये इस जगह से यहाँ खोल के यहाँ मिट्टी तेल भरते थे, और फिर ढक्कन लगा के, और इसमें मतलब इसे ऐसे ये जो है इसे ऊपर करना है, और फिर एक लालटेन दिख रही है ये ऊपर को करनी है, और इधर से माचिस जला के डालनी है, और अंदर ये जो दिख रहा होगा आपको यहाँ पे वो जल जाता है, और फिर ये पूरी रात ऐसे ही रहता है, मतलब जब तक मिट्टी तेल खत्म नहीं होता तब तक ऐसे ही रहता है। ये थी हमारी दूसरी चीज।
अब और दिखाएंगे आपको, तब तक के लिए बने रहें। तो दोस्तों तीसरी चीज हमारी ये, इसे बोलते हैं गंजल, मतलब गढ़वाली में बोलते हैं इसे गंजल, हिंदी में पता नहीं क्या बोलते हैं इसे। मतलब इससे चावल कूटने का काम आता है। ये ऐसे उरखला होता है ना, मैं अभी आपको उरखला ही बताऊंगा। ये चावल कूटने के काम आता है। मतलब जैसे अरसे बनते हैं ना, कभी अरसे पहाड़ी वो है ये, मतलब पहाड़ी चीज़ है अरसे। और तो वो मतलब चावल पीसने हैं और फिर अरसे बनते हैं। इसकी मदद इसकी उससे बनते हैं, मतलब इससे ही कूटते हैं चावल। मतलब ऐसे नहीं है कि अब जमाने के लोग तो ऐसा है कि कोई मिक्सी में पीस देगा, मिक्सी में वैसे नहीं होता है यार। इससे उरखले में अगर ऐसे ऐसे मारो तो फिर मिश्रण जो तैयार होता है उसे निकाल के परात में छन्नी से छानना है, फिर वो बहुत काम करना पड़ता है उसके लिए। तो अब मैं आगे बताता हूँ आपको, इसको रखो यहीं, आगे बताता हूँ जरा। तो गाय हमारी एक चीज़ ये रही, इसे बोलते हैं उरखला। ये तो हमने बंद कर रखा है, अभी बरसात के पानी से ये बंद हो जाता है क्योंकि इसके अंदर ना रेत भर गई है। नहीं तो ये इसके अंदर कूटते हैं। मतलब ये जो गंजला है ना, ये गंजला, तो इससे इसकी मदद से यहाँ चावल डालते हैं। जैसे मैं आपको बता रहा था कि उसमें चक्की में हमारा जो जंदर है, तो उसमें ऐसे ऐसे पीसते हैं। तो इसमें तो ऐसे गंजल उठा के ऐसे ऐसे पीसना है। मतलब दोनों में एक ही काम है। और बताता हूँ आपको अभी। तो दोस्तों हमें हर चीज़ मिल चुकी है। एक है हमारा ये, इसको बोलते हैं चिलमोड़ू, मतलब गढ़वाली में बोलते हैं, पता नहीं क्या बोलते हैं इसे हिंदी में। मतलब इसे ये वो होता है हुक्का, जैसे आजकल लोग पीने लगे सिगरेट बीड़ी, तो उससे अच्छा होता है ये। मतलब ये बहुत अच्छा होता है। जैसे किसी की छाती जगड़ जाती है तो वो ये पिएगा तो उसकी छाती सही हो जाती है। और ये इधर से मतलब इस पे पानी भरना पड़ता है, इधर से पानी भरो और फिर ऊपर इसका सजोड़ा भी आता है, उसे लगाओ। उसमें वो क्या बोलते हैं, क्या भरते हैं उसमें, मसाला भरते हैं और कोयले डालते हैं और फिर उसके ऊपर मतलब फूंक मारते हैं और फिर यहाँ से पीने लग जाओ। और वो बीड़ी से ज़्यादा काम करता है ये। तो अभी और बताता हूँ मैं आपको। तो दोस्तों एक और चीज़ है हमारे यहाँ की, ये तराजू। मतलब कि ये घर में ही थे पड़े, मैंने आपको दिखा दिए। ये तराजू पता नहीं का मतलब यहाँ दुकान रहती होगी। तो ये देखो तराजू, पुराने ज़माने के तराजू। आप कैसे हो गए, आप ज़माने के तराजू तो देखो, वो मशीन आ गई और उसके ऊपर रखो और वो बताता है कि कितने किलो हो गया। और पहले के ज़माने के लोग को ऐसे करना है और यहाँ 2 किलो का बाट रखना है और यहाँ 2 किलो मतलब चावल रहेंगे तो चावल रखना है। फिर दो मतलब लगा लो 30 किलो निकालना है, तो ऐसे 2-2 किलो करके निकालेंगे। और अब जमाने के लोग क्या करेंगे, ऐसे जाएंगे कि राशन दे दो चलो, तो वो बोलेंगे हाँ रखते हैं। और अंदर जाएंगे लोग। आज जैसे मैं वो लाया सामान लाया तो मैंने आपको दिखाई नहीं, वहाँ पे मशीन थी और उन्होंने ऐसे ही रखा। मतलब उन्होंने पहले चावल भरे और मैंने कितने लाने थे, 16 किलो लाने थे, तो उन्होंने 18 किलो भर दिए थे। तो उन्होंने फिर ऐसे मतलब सीधा देख लिया था, उन्होंने 2 किलो और मतलब निकाल लिए क्योंकि 18 किलो थे तो 2 किलो निकाल लिए। तो बस यही प्रॉफिट होता है उनको उसमें। और ये घरेलू तो ऐसे ही रहता है, मतलब 2-2 किलो निकाल के। अब तो बहुत सुविधाएं हो गई है, पुराने ज़माने में तो कुछ भी नहीं थी। तो अब मिलेंगे आपको बाद में, मतलब बाद में अब नहीं, हमारे घर पे कुछ चीज़ें ऐसी, मतलब जितना मेरे को पता था उतना मैंने आपको बता दिया है। तो मिलते हैं थोड़ी देर में। तो गाइस देख सकते हो कोयल कितनी मस्त बोली गा रही है। इधर पता नहीं किधर, इस पेड़ पे है शायद। अभी एक यहाँ पे आई थी, वो गा रही थी, उस टाइम मैंने वीडियो नहीं बनाई। ये देखो ये सामने भाग गई वो शायद। गाइस देख सकते हो वो सामने है वहाँ पे बैठी हुई। गाइस वो सामने बैठी है वहाँ पे। तो मिलते हैं थोड़ी देर में। तो दोस्तों मैंने क्या कहा था कि मेरे गांव में सब चीज़ होती है, तो मैं आपको अनार दिखाता हूँ। आओ
देखो गाइस, देख सकते हो कितने बड़े बड़े हैं। इधर का व्यू देखो। और मैं गांव बताता हूँ। इधर हमारा गांव है, सामने डुमलोट है, उसके बाद वहाँ डावर है, वो भिड़कोट है, उसके बाद ऊपर चिरकोट है, और इधर इधर से पीछे जाके इधर से होके नरसिंह है, उसके बाद बेड़ा है, उसके बाद कहीं नहीं है। तब उधर से ना या नरसिंह के साइड से नीचे दिखता है भगोतला, वो सामने ऊपर जोगीमढ़ी दिखता है। तो मिलता है आपको आगे। तो दोस्तों खाना बन चुका है और देखो मैं आपको बताता हूँ क्या बना है। देखो, भात और मस्त पानी, इसको खाते हैं। तो मिलते हैं इसको खाने के बाद। तो दोस्तों अब मैं खाना खा के ऊपर आया तो देखो बारिश लगने लगी। देखो बारिश आ रही है, देख सकते हो सब जगह बारिश आ रही है। तो अब मैं जा रहा हूँ सोने के लिए। तो मिलता है सोने के बाद। तो दोस्तों मैं उठ चुका हूँ और मैंने चाय भी पी लिया। अब मैं जा रहा हूँ दूध के लिए ऊपर, जहाँ मैं जाता ही हूँ। तो मिलते हैं आपको थोड़ी देर में। तो गाइस देखो सब जगह कोहरा लगा है इधर ऊपर ऊपर। गाइस देख सकते हो नदी भी आ रखी है बहुत बड़ी, देख सकते हो गाइस। अभी अभी आई नदी, मैंने उस टाइम व्लॉग नहीं बनाया, अभी आई मेरे सामने ही नदी आई। देख सकते हो कितनी बड़ी आ रखी है। ये रहा तल्ले खाल, ये रहा ताऊ जी और का घर जहाँ से मैं दूध लाता हूँ। तो मिलते हैं आपको सीधा घर में। तो दोस्तों मैं दूध लेके घर पे आ चुका हूँ और देखो अभी तक बारिश चल ही रही है और कोहरा इतना ज़्यादा फैल गया है, देख सकते हो। ये देखो कोहरा इधर भी है, इधर भी है, उधर भी, उधर तो पूरा है, और इधर तो बात ही मत करो, इधर तो पूरा ही है, सारा ही है। तो अब आपको मिलेंगे थोड़ी देर में, तब तक के लिए बाय। तो गाइस रात हो चुकी है और खाने भी हमने खा लिया है। और बीच में गाइस लाइट चली गई, तो अब लाइट भी आ गई है। मेरा फ़ोन तो 1% चार्ज था, मैंने अभी लगाया चार्ज, तो अभी तो 50-60% हो गया है। गाइस हम इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करेंगे। लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना, और कमेंट में बताना हमारे ब्लॉग्स कैसे बन रहे हैं। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।